ढीला छोड़िए, लूज रखिएगा कमर एकदम। इस जगह पे आपको यहाँ दर्द रह रहा है ना? ठीक है, आप समझ लें। हाँ ठीक है ठीक है, उसके अलावा ये दर्द है कमर वाला। ठीक है, अभी इसके लिए नहीं कर रहे हैं, अभी इसी के लिए कर रहे हैं, इस पर दूसरा उपाय करेंगे। ढीला छोड़िए, लूज रखिएगा, शरीर लूज रखिए मैडम, लूज रखिए। गुड, बहुत अच्छे।